कल्पा, एक ऐसा गांव जो पहाड़ों के पीछे छुपा है, जैसे देवताओं ने इसे दुनिया से बचाकर रखा हो। यहां पहुंचना आसान नहीं, शायद इसलिए यहां के नजारे किसी वरदान की तरह लगते हैं। यहां शिव और बुद्ध साथ रहते हैं। मंदिरों के घंटों और प्रार्थना चक्करों की ध्वनि हवा में एक साथ घुलती है। आस्था का यह मेल हमें सिखाता है कि जोड़ने में ही शक्ति है।